Okay. Now this is exercise 5.1, question number 2. We have asked write first four terms of the AP. Means this is given that the sequence it is an AP. Okay. When first term and the difference D are given to us. So first term kya hota hai? A hota hai. And the difference which is D. A and D given to us, and with the help of A and D, we have to find first four terms. First four terms matlab A1, A2, A3, A. Okay. What will be the method? So let's go. A means what? A1. First term that is A. We can also represent it by A1. मैंने आपको बताया था पहले भी. So A1 is 10. Okay. So second term A2 will be what? Add difference in the first term. So you will be getting the second term. जो आपका first term है उसमें आप difference को add कर दो. So you will be getting the second term. So A1 क्या था? 10 था. And difference was 10. So that is 20. Okay. Similarly, A3 will be what? You need to find A3. So A2 में you will add D. You add A2 plus D. A2 is what? 20. Difference is 10, 30. Similarly, A4, A3 plus D, which is 30 plus D, 40. So, we have 10, 20, 30, 40, --, and AP. This is the sequence we have. हमारे पास ये AP-like sequence मिल गया. Okay, so similarly we have to solve question number 2 and 3. These two questions are homework for you. Okay, copy कर लीजिए. Okay, so question number 4. Here in this question, which of the followings are APs? If they form an AP, find common difference D and write 3 more terms. देखो, we have given some sequences. Question number, मैंने कुछ selected questions से लिखा हुआ है, जो मुझे लगा कि थोड़ा सा difficult हो सकता है first time आप लोगों के लिए. So I have written some selected questions. Question number 2, 3, 5, and 12. So there we have to check whether the given sequence they are in AP. If they are in AP, so we have to find the common difference and next 3 more terms. So A1, A2, A3, A4 is already given to us. Okay, if they are forming an AP, so you have to write A5, A6, A7. Okay, so second wale ke liye we will check if is in AP or not. AP hai ya nahi hai. So method to maine aapko pehle bata diya hai. So for the question number 2, directly I am writing A1 is what? 2. Okay. A2 is what? 5/2. A3 kya hai? That is 3. A4 kya hai? 7/2. Okay. So we'll write A2 minus A1. So A2 minus A1 karna hai 5/2 minus 2. One more method we have. Okay. We can do the cross multiplication. Okay. Or by LCM method also we can do. So look. If nothing is there, we can add 2. Hum log ne denominator mein 1 likh liya. Okay. Denominator. So LCM of 2 and 1 is 2. So we have to multiply numerator and denominator by 2. 2 make it 2. So 2 to the 4 and 1 to the 2. So this will become 5/2 minus 4/2. So this is 5 minus 4 is 1, 1/2. So A2 minus A1, ये क्या difference आपको दे रहा है? Half, which is 1/2. Now again we will write A3 minus A2. A3 minus A2. So 3 minus 5/2. Again, we don't have anything in denominator. So, we have 1 written. Again, we will make it 2. Because 1 and 2, you know, LCM kya hota hai? 2 hota hai. So, we multiply denominator by 2. So, we have to multiply numerator by 2. So, 3 to the 1 to the 5/2. 6/2, 5/2, half. Okay? देखा आपने A2 minus A1 देख लिया, A3 minus A2 देख लिया. Okay? Now, we do for A4 minus A3. Okay? A4 minus A3. 7/2 minus 3. Again, we will write 1
अगेन 2n1 का एलसीएम 2 होगा, तो 3 2 जा 2 जा 7 बाई 2, 3 2 जा 6 बाई हाफ, 6 बाई 2 मीन्स 1 बाई 2। सो एवरी टाइम वी आर गेटिंग द सेम डिफरेंस, देखो a2 माइनस 7 हाफ मिला, a3 माइनस a2 अगेन वी आर गेटिंग हाफ, एंड a4 माइनस a3 अगेन इट गिव्स हाफ। ओके, एवरी टाइम वी आर गेटिंग द सेम कॉमन डिफरेंस, ओके, विच इज हाफ हाफ हाफ, सो इट इज एन एपी। तो सबसे पहले हम लोगों ने क्या बता दिया, इट इज एन एपी। इफ इट इज एन एपी, व्हाट इज द कॉमन डिफरेंस, व्हाट इज द कॉमन डिफरेंस, ये डिफरेंस ही है ना, a2 माइनस a1 इज डिफरेंस, a3 माइनस a2 इज डिफरेंस, a4 माइनस a3 इज डिफरेंस। अगर ये एपी है तो यू विल गेट द सेम डिफरेंस एवरी टाइम। ओके, सो we have this common difference d as a half. Now write three more terms, so means a4 to tak to diya hi hai, we have to find a5 a6 a7, isko copy kar liye the next one. Ho gaya copy, okay, theek hai, dekhi, so we have the common difference half, common difference find karna tha humne find kar liya half, now we need to find three more terms. Three more terms means what? A5, A6 and A7. A5 is find करेंगे A4 plus D. मैंने आपको बताया था इसके पहले वाले क्वेश्चन में. A4 plus D will give you A5. Already we have A4. 7 by 2 and difference is half. Denominator same है, तो we'll write 2. This is 8. That will become 4. 2 4 is 8. Okay. Fifth term is 4. Okay. Now, sixth term. So we will write A5 plus D again. A5 के 4 है, difference is half. Okay, half. So जो LCM को 2 करना है, okay. So we will make it 2. 2 under 2, 2 goes 8. So 8 by 2 plus half, that is 9 by 2. A7 के लिए अभी आप क्या करेंगे? A6 plus D. A6 we have 9 by 2, difference is half. Denominator we have same, 10 by 2 which is. This is the method we can solve. Okay. So similarly, I have to solve 3, 5 and 12. So, अगर आपको difficulty है, तो मैं आपके लिए solve कर सकता हूँ. Okay. So see, the question number 5. Here we have 3. This is one term. This is 3. Then 3 plus root 2, 3 plus 2 root 2, 3 plus 3 2 root 2. Okay. Again, this is a1. This term is a2. This is a3. This is a4. Again and again we have to do a2 minus a1, a3 minus a2, a4 minus a3, and similarly we have to check whether the difference is constant or not. If the difference will be constant, ap hoga. Or if ap hoga, the next three terms find karna bahut easy hoga. Okay. First of all, copy this. Okay. Okay, done. Okay. Now, सीधा क्वेश्चन नंबर 5, ऐसा मुझे लग रहा है कि थोड़ा सा आपको डिफिकल्टी होगी, क्योंकि यहाँ पे रूट आपने देखा, तो थोड़ी सी डिफिकल्टी हो सकती है आपको, कुछ लोगों को, सो मैं आपके लिए बता देता हूँ। क्वेश्चन नंबर 5 देखो, क्वेश्चन नंबर 5 में द फर्स्ट टर्म इज a1 इज 3, a2 इज व्हाट, 3 प्लस रूट 2, थर्ड टर्म इज व्हाट, 3 प्लस 2 रूट 2, ओके, a4 इज व्हाट, 3 प्लस 3 रूट 2, टेंशन मत लेना, आराम से रिलैक्स, ऐसा कुछ है नहीं सब में, ठीक है। सो a1, a2, a3, a4 हमने लिख लिया। नाउ विल डू a2 माइनस a1। a2 क्या करें आपको देखना है, a2 इज 3 प्लस रूट 2 लिख लिया आपने, ब्रैकेट यूज करो, ठीक, क्योंकि देखो ब्रैकेट क्या करता है, कंफ्यूजन नहीं आने देता है, जहां भी साइन होता है प्लस माइनस का। सो दिस इज 3 प्लस रूट 2, तो फर्स्ट टर्म इज व्हाट, माइनस 3, दिस इज a2, दिस इज a1। व्हेन वी ओपन द ब्रैकेट, क्योंकि प्लस है तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, 3 get cancelled, so a2 minus a1 ये root 2 मिल गया, ये difference है, okay? Now similarly we will do for a3 minus a2, so a3 कहाँ पर है, यहाँ पर है, क्या है वो, 3 plus 2 root 2, मैंने इसको bracket में लिख दिया आराम से, फिर मैंने बीच में minus लिखा, फिर मैंने bracket use किया, क्यों use किया, क्योंकि a2 जो term है, ये addition form, okay? 3 plus root 2, इसीलिए 3 plus 2 root 2, bracket open हो गया, okay, now again open this bracket, okay, ये minus है, this is plus, minus और plus,
माइनस, अगेन माइनस और प्लस माइनस, बिकॉज ये जाके मल्टीप्लाई करेगा, सो प्लस माइनस माइनस रूट टू, ओके थ्री थ्री गेट कैंसिल, नाउ वी हैव टू रूट टू माइनस रूट टू, ओके। अगर आप यहाँ पे देख सकते हो ये जो रूट टू है दिस इज ऑल्सो रूट टू, इसका कोएफिशिएंट इज व्हाट वन, कोएफिशिएंट मतलब इसके साथ मल्टीपल फॉर्म में क्या है वन है, ओके। इसको हम लोग सर्ड्स भी बोलते हैं, वो मैं आपको बाद में बताऊंगा दूसरे चैप्टर में। दिस इज रूट टू, दिस इज रूट टू, दे आर लाइक सर्ड्स। जब सर्ड्स लाइक होते हैं देन ओनली वी कैन एड एंड सब्ट्रैक्ट देम, ओके। सो रूट टू सेम दिख रहा है आपको, तो आपको क्या करना है, सिंपली टू माइनस वन कर देना है, तो दैट विल वन रूट टू, वन रूट टू मीन्स होता है रूट टू, आप उसको वन रूट टू पढ़ सकते हैं, रूट टू पढ़ सकते हैं, अगेन वी आर गेटिंग द डिफरेंस रूट टू, ओके। नाउ वी विल डू फॉर ए फोर माइनस ए थ्री, ए फोर क्या है, थ्री प्लस थ्री रूट टू, थ्री प्लस टू रूट टू, ओके। अगेन ओपन द ब्रैकेट, ये थ्री प्लस थ्री रूट टू हो गया, थ्री प्लस एज इट इज, प्लस माइनस अगेन ये माइनस हो जाएगा, प्लस माइनस ये माइनस हो जाएगा, क्योंकि प्लस थ्री माइनस एट गेट कैंसिल, अगेन आपको लाइक सोर्स मिल गए, ठीक। रूट टू सेम लिख रहा है, तो बाहर के जो नंबर्स होते हैं, ओके, जो कोएफिशिएंट फॉर्म में होते हैं, दे विल बी सबट्रैक्टेड, बिकॉज बीच में साइन जो है वो माइनस का है, सो थ्री माइनस टू इज वन रूट टू, दैट इज रूट टू, ओके। सो अगेन अगेन वी आर गेटिंग अ कॉन्स्टेंट डिफरेंस, रूट टू विल टू रूट टू, सो क्लियरली वी कैन अगेन सी दैट एपी इज एन एपी, एपी लिखना है, सो वी कैन राइट थ्री मोर टर्म्स, तो कॉपी कर लीजिए। ठीक आगे देखते हैं, सो जो कॉमन डिफरेंस था वो क्या था, रूट टू, ओके। सो वी नीड टू फाइंड ए फाइव ए सिक्स ए सेवन, बिकॉज चार टर्म्स तो ऑलरेडी गिवन है, ए फोर तक तो दिया ही है, सो ए फाइव करने फाइंड करने के लिए क्या करना है, ए फोर प्लस डी, ए फोर इज वॉट, ए फोर आपका ए वन ए टू ए थ्री ए फोर ये था, थ्री प्लस थ्री रूट टू, उसके अंदर आपको रूट टू एड कर देना है, ठीक है, ऑलरेडी ये तो है ही, थ्री प्लस थ्री रूट टू ऑलरेडी इज गिवन टू यू, वी नीड टू एड ओनली डी, ओके। सो जब आप ए फोर में डी एड करते हो यू विल बी गेटिंग ए फाइव, बिकॉज क्योंकि ए फोर यहाँ पे आएगा तो ए फाइव माइनस ए फोर क्या होता है, कॉमन डिफरेंस ही मिलता है आपको, सो ए फाइव इज वॉट, ए फोर प्लस डी। तो यहाँ देखना है आपको, अगेन वी हैव लाइक सोर्स, रूट टू रूट टू, बीच में एडिशन साइन है, तो थ्री प्लस वन फोर, सो दिस विल बिकम थ्री, अनलाइक हो जाएगा, ये दोनों लाइक टर्म्स है, मीन्स लाइक सोर्स बोल सकते हैं, लाइक टर्म, ओके ओके। सो कंटिन्यू करते हैं, डिफरेंस वॉज रूट टू, ओके। सो वी हैव टू फाइंड फिफ्थ टर्म, तो फिफ्थ टर्म विल बी व्हाट, ए फोर प्लस डी, ए फोर वी हैव थ्री प्लस थ्री रूट टू एंड डिफरेंस क्या है, रूट टू, ओके। सो रूट टू वी हैव द लाइक टर्म्स, लाइक टर्म्स बोल सकते हैं, सो थ्री प्लस वन थ्री एज इट इज लिखना है, थ्री प्लस वन फोर रूट टू, सो दिस इज फिफ्थ टर्म। सिमिलरली वी विल डू फॉर सिक्स्थ टर्म, सिक्स्थ टर्म विल बी व्हाट, ए बी ए फाइव प्लस डी, ए फाइव क्या है, थ्री प्लस फोर रूट टू प्लस रूट टू, क्लियर, फोर रूट टू वन रूट टू दैट इज फाइव रूट टू। सेवन टर्म के लिए वैसे ही करना है, ए सेवन बोर्ड ए सिक्स प्लस डी, ए सिक्स क्या मिला आपको, थ्री प्लस फाइव रूट टू प्लस रूट टू, तो थ्री फाइव प्लस वन सिक्स रूट टू, ओके बैक कॉपी कर। ओके नाउ वेलकम टू एक्सरसाइज 5.2. Okay, so this exercise is based on the formula for nth term. Nth term के लिए formula है हमारे पास. Formula for nth term. With the help of this formula, we can directly find the nth term. अभी वो क्या है? Suppose we are given 2, 4, 6, 8, dash, dash, dash. So the given sequence, it is in AP. Is in AP. Is in AP. अगर आपको बोलेंगे फोर्थ टर्म, डायरेक्टली आप लिखते हो ए वन ए टू ए थ्री ए फोर, ए फोर आप लिखते हो ए, आपको पूछा
eighth term. Substitute eighth term is not given to you, but you can find eighth term. We have the common difference of 2. 4 minus 2, 2. 8, 6 minus 4, 2. 8 minus 6, 2. Okay. So, fifth term ke liye aap kya karte ho? A4 plus D. Sixth term ke liye aap kya karoge? A5 plus D. Seventh term ke liye? A6 plus D. Similar, dekho. But, वो फॉर्मूला एक लिमिटेड नंबर के लिए कन्वीनियंट होता है. सपोज ए सिक्स फाइंड करना है तो ए फाइव प्लस डी, एट फाइंड करना है ए सेवन प्लस एट, ए सेवन प्लस डी सॉरी. बट अगर आपको पूछा है ए एटी, एटीथ टर्म, एटीथ टर्म के लिए तो इट विल बी डिफिकल्ट फॉर यू. क्या तब आपको ए सेवेंटी नाइन प्लस डी करना पड़ेगा, सेवेंटी नाइन्थ टर्म फाइंड करना पड़ेगा, उसमें डी यू हैव टू एड, काफी लेंदी हो जाएगा. सो वी हैव अ फॉर्मूला दैट इज ए एन इक्वल टू ए प्लस इन ब्रैकेट एन माइनस वन डी. अभी फॉर्मूले का मतलब क्या है? ए एन इज वॉट, दिस इज एंथ टर्म, मतलब एंथ पोजिशन पे कौन सा टर्म है. ठीक है, एंथ पोजिशन, एंथ कुछ भी हो सकता है, 28, 38, 88, एनीथिंग इट कैन बी एंथ टर्म. ए एन मतलब होता है एंथ टर्म. ओके, ए तो आपको पता ही है क्या होता है, फर्स्ट टर्म. डी आपको पता है क्या होता है, डिफरेंस. ठीक, और एन क्या होता है, टोटल नंबर ऑफ टर्म्स. एन क्या होता है, टोटल नंबर ऑफ टर्म्स. मतलब अगर आपको एट पूछा है, ओके सपोज पूछा है एट टर्म फाइंड करना है, मींस टोटल नंबर ऑफ टर्म्स आर एट. ठीक, कितना टर्म्स है, एन मतलब एन तो प्लेस पे. ठीक है, वो आपको एन बताएगा वो कौन सी प्लेस है. सपोज ए सिक्स, सिक्स प्लेस. ओके, सिक्स प्लेस पे क्या है, सो एन आपको नंबर बताता है उस प्लेस पे. ठीक है, सो ए फोर मतलब फोर्थ टर्म, फोर्थ प्लेस. ओके, तो वी विल सी सम एग्जांपल ऑन द बेसिस ऑफ दिस फॉर्मूला. तो देखो ए एन इज वॉट, ए एन इज वॉट इक्वल टू ए प्लस इन ब्रैकेट वी हैव टू राइट एन माइनस वन इन टू डी. ओके, नाउ देखो यहाँ पे ए क्या है, ए इज टू, डिफरेंस क्या है, डिफरेंस इज ऑल्सो टू. अगर मुझे बोले मुझे फाइंड करना है ए थ्री थर्ड टर्म, ओके फर्स्ट ऑफ ऑल यू राइट ए एन ए प्लस एन माइनस वन डी. मुझे फाइंड करना है थर्ड टर्म, थर्ड प्लेस पे क्या होगा, थर्ड टर्म मतलब थर्ड प्लेस पे क्या होगा. ए थ्री देख लिया, एट प्लेस ऑफ एन आई हैव रिटन थ्री, फर्स्ट टर्म क्या है टू, थ्री मतलब ये थ्री है, टोटल नंबर ऑफ टर्म्स थ्री है, और डिफरेंस कितने का है टू का ही. सो टू प्लस, we will solve this bracket first, 3 minus 1 is 2, so 2 minus 2, sorry, 2 into 2, 2 to the 4, 6, yeah, aap dekh sakte ho. So, maine aapko ek example samjhaya hai. Suppose, we have to find 8th term, so 8th term ke liye hum log kya karenge, a plus 8 minus 1, b. यहाँ पर 8 दिख रहा है तो लड़की विल है 8 माइनस वन. ए एंड डी इज अवेलेबल टू अस, ए इज टू, डी इज ऑल्सो टू. तो डायरेक्टली हम लोग लिख सकते हैं 2 प्लस 8 माइनस 1 7, और डिफरेंस भी क्या है 2, 7 टू 14, 14 प्लस 16. ठीक है, इधर एक शुरुआत के लिए आपको मैंने फॉर्मूला बताया, एन इज वॉट, ए प्लस एन माइनस वन डी. ठीक है, जब आप ये फॉर्मूला यूज करते रहेंगे तो आपको एक चीज समझ आएगी. सपोज देखिए यहाँ पे क्या है, ए एट इज वॉट, ए प्लस एट माइनस वन डी. सो एट माइनस वन क्या होता है, सेवन. सो यू कैन ऑल्सो राइट एट इज वॉट, डायरेक्ट फॉर्मूला भी बनता है एट वॉट, ए प्लस सेवेंटी. यहाँ पे एट है तो उससे एक लेस हो जाएगा, सेवेंटी हो जाएगा. सपोज यू हैव टू फाइंड ट्वेंटी टर्म, तो आप लिख सकते हो ए प्लस नाइनटीन डी, ट्वेंटी है तो नाइनटीन डी, क्योंकि यहाँ ब्रैकेट में आपको ट्वेंटी माइनस वन ही करना है, तो डायरेक्टली यू कैन राइट ए प्लस नाइनटीन डी. सपोज आपको फाइंड करना है एटी एथ टर्म, ए एटी, सो यू राइट ए प्लस 79D. ये फॉर्मूला आपको याद रखना है, an इक्वल टू a प्लस n माइनस वन डी. विद द हेल्प ऑफ दिस फॉर्मूला यू कैन फाइंड द nth टर्म. ओके, कॉपी इट. ओके, सो वी विल सी सम एग्जांपल. ओके, ऑन द बेसिस ऑफ दिस फॉर्मूला an इक्वल टू a प्लस n माइनस वन डी. ये फॉर्मूला मैंने आपको बताया,
an equal to a plus in bracket n minus 1 into 3. देखो, question number 1 क्या है? This is 5.2. Okay, so a first term is given to you, d difference is given, n total number of terms involved, a, and you have to find nth term. ठीक है, nth term. So we have formula an is what? A plus n minus 1 d. Okay, so a is what? 7. Total number of terms are a, 8 minus 1. Difference is given. Okay, 3. So we will write 7 plus 8 minus 1 is 7 into 3. 7 3 is 21. 21 plus 7, 28. So nth term. N is given 8 na, so A8, that will become A8, so A's term will be 28, okay, samjha aap logo, similarly we will do for this, okay, but yahan par kya diya hua hai, first term is given to you, total number of terms, 10 is given to you, nth place pe, nth matlab 10th place pe, dekha jaye to n ki value yaha put karte ho, to 10th place pe 0 aa raha hai. और आपको डिफरेंस फाइंड करना है, तो समझ में आ रहा है? देखिए, इसका मतलब ये है, अगेन यू विल राइट ए एन इक्वल टू, हमेशा पहले फॉर्मूला लिख लीजिए, क्योंकि आपको ए एन ए एन डी इधर इस फॉर्मूला में दिख रहा है, कुछ एक चीज मिसिंग होगी. सो देखो, ए एन मीन्स ए टेन. ओके, पहले आप यहाँ देख लो, एन क्या है? 10 दिया हुआ है, तो मतलब ए टेन हो जाएगा. वो टोटल नंबर ऑफ टर्म्स इन्वॉल्व कितने हैं? 10 है. ए एन जीरो होने का मतलब ये है, 10th टर्म जीरो. ठीक है, सो ए टेन हो गया, एन के प्लेस पर 10 लिख लिया, ए क्या है? पहले लिख लेते हैं इसकी डायरेक्टली, एन माइनस वन डी, फिर से एक बार. सो ए टेन की वैल्यू क्या है? एन के एन 10 है, और एन के प्लेस पर 10 लिखना, तो ए टेन विल बी जीरो. ओके, ए कितना दिया हुआ है? माइनस 18 है, करेक्ट. एन दिया हुआ है आपको, यस 10 दिया हुआ है, पहले ही हो गया है माइनस 1. डिफरेंस इज नॉट गिवन, दैट इज यू हैव टू फाइंड. ओके, तो दिस इज जीरो, जीरो रहने देना है इसे. माइनस 18, 10 माइनस 1 इज व्हाट? 9 इंटू डी, 90. दिस इज माइनस 18, दो टर्म देख रहे हैं आपको. ठीक है, क्योंकि यहाँ पर क्या है? डी, इट इज अ वेरिएबल दैट वी हैव टू फाइंड. डी आपको अननोन है, वो आपको फाइंड करना है डिफरेंस. तो माइनस 18 विल कम ऑन दिस साइड, इट विल बिकम प्लस 18, सो 90. ओके, तो देयरफॉर 90 को जो 18 हो गया है ना, दिस इज इन मल्टीपल फॉर्म 90, सो डी इज व्हाट? 9 विल गो एंड डिवाइड 18 बाय 9, तो डिफरेंस इज 2. ठीक है, तो एक्सरसाइज 5.2 में एक टेबल दिया हुआ है, उस टेबल से मैंने दो क्वेश्चन लिखे हैं. ठीक है, रैंडमली एनी टू क्वेश्चन आई हैव रिटन, आई हैव कॉपीड हियर एंड आई हैव सॉल्व फॉर यू, सो रिमेनिंग यू हैव टू सॉल्व. कुछ भी डाउट होता है मुझसे कंसल्ट कर सकते.